ओके, मेरा एनिमल है ये। मेरा एनिमल है ये। मैं स्टार्ट करूँ? यस। तो तेरा एनिमल डोमेस्टिक है या वाइल्ड? वाइल्ड। वाइल्ड मतलब घर में नहीं पाल सकते हैं वैसा है? मेरा टर्न है ना? नहीं, मेरा कंफर्म जवाब तो दे। हाँ। अच्छा ठीक तो है। तेरा एनिमल जो है उससे सब जने डरते हैं क्या? नॉट रियली, मतलब कोई डर सकता है, कोई डर नहीं सकता है, डिपेंड्स। ओके। तो फिर तेरे एनिमल के 4 पाँव है? नहीं। हाँ, 4 पाँव नहीं, नहीं। 2 पाँव? नहीं। पाँव ही नहीं है? नहीं। क्या बोला तूने? तेरा एनिमल अरे कहना क्या चाहते हो? मतलब डोमेस्टिक है या वाइल्ड है? ऑब्वियसली वाइल्ड है, डोमेस्टिक तो नहीं है, वाइल्ड है। ओके। तो मेरे एनिमल के पाँव ही नहीं है? नो। स्नैक? यस। दीदी नहीं नहीं दीदी वाह दीदी मतलब व्हाट इज दिस? दीदी